गुड मॉर्निंग। मैं सोनू मिश्रा स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल एमिशन मैथमेटिक्स में और बोर्ड एंड स्ट्रीम के एक नए कॉन्सेप्ट को लेके आज सुबह सुबह मैं फिर हाजिर हूं आपके पास। और उम्मीद करते हैं कि आप भी तैयारी कर रहे होंगे बोर्ड एंड स्ट्रीम जितना मैंने आपको पढ़ाया है, और आपको इंतजार भी होगा एक नए कॉन्सेप्ट का। तो आपका इंतजार खत्म हो चुका है। मैं आ गया हूँ आपके लिए, स्पेशल आपके लिए, केवल आपके लिए, ठीक है, बोर्ड एंड स्ट्रीम के एक नए कॉन्सेप्ट को लेकर। तो आज जो मैं कॉन्सेप्ट आपको बताऊंगा बहुत ही लाजवाब कॉन्सेप्ट बताऊंगा। ये ऐसा सवाल आज मैंने चूज किया जिसमें अक्सर बच्चे गलती करते हैं, ऐसी गलती करते हैं जिसको नहीं करना चाहिए। लंबे प्रोसेस में चले जाते हैं जिसकी वजह से उनको गलत हो जाता है सवाल, उसका आंसर गलत हो जाता है। सही बनता भी है तो टाइम बहुत ज़्यादा वो ले लेते हैं। मैं आज बहुत ही शानदार स्टंट बताऊँगा। मैंने छोटे छोटे सवाल पर काम कर दिया अभी तक। मैं चाहूँगा कि अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा है, पीछे का 4 वीडियो, तो निश्चित रूप से आज ही देखें आप और चैप्टर के सारे क्वेश्चन को बनाने की कोशिश करें। और मैं ये भी आपको कहना चाहूँगा कि अगर आप केवल वीडियो देखते हैं तो ऐसा ना करें। आप एक ऐसे टीचर के संपर्क में भी रहें। वो टीचर कोई भी हो सकता है, आपके बड़े भाई हो सकते हैं, आपका दोस्त हो सकता है, या कोई प्रोफेशनल टीचर जो मेरे जैसे हैं, कोचिंग खोल के काम कर रहे हैं। ऐसे टीचर के भी संपर्क में रहे जहां आपका पर्सनल प्रॉब्लम अगर होता है तो आप उनसे पूछ सकते हैं, ठीक है। कम समय में आप सीधा उनसे जाके सवाल कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन वीडियो में मैंने जितना बता दिया, आप किताब लगाएं, सारा का सारा सवाल आपसे बनेगा। तो चलते हैं आज के सवाल की तरफ, ठीक है। चलिए, आज का जो सवाल है वो इस प्रकार है। तो मेरे भाई आप सवाल की तरफ देखें तो सवाल आपका है, एक व्यक्ति नदी में 48 किलोमीटर की दूरी जाने तथा आने में 14 घंटे का समय लेता है। 48 किलोमीटर जाता है और वापस आता है, टोटल समय कितना लगता है? 14 घंटा। यदि वह धारा की दिशा में जितने समय में 4 किलोमीटर जाता है उतने ही समय में विपरीत 3 किलोमीटर जाता है, तो धारा की गति कितनी है? आपको इस सवाल में क्या करना है, धारा के साथ चाल की अगर बात करते हैं तो x प्लस वाई हो जाता है, और धारा की विपरीत की बात करते हैं तो x माइनस वाई हो जाता है। तो अगर आप धारा के साथ 4 किलोमीटर है आपका प्रति घंटा, तो धारा के विपरीत कितना है? 3 किलोमीटर प्रति घंटा। ये सवाल दे रखा है कि धारा के साथ जितने समय में आप 4 जाते हैं, धारा के विपरीत 3 जाते हैं। तो आपको पता है कि मैंने इससे पहले कॉन्सेप्ट बताया था, ये नहीं भी बताया था फिर भी आप देख लोगे। अगर चाल 4 और 3 का है तो समय 3 और 4 का होगा। आपको केवल यहाँ पे क्या करना है, जरा गौर करिए। आप दोनों समय को जोड़ दीजिए, कितना हो गया? 4 3 7, ठीक है। तो अगर 7 टोटल है तो टोटल कितने के बराबर दे रखा है? टोटल के बराबर यहाँ कितना? 14। तो आप क्या करिए, 7 को 14 के बराबर कर दीजिए। बस यहाँ यही स्टंट आपको ध्यान रखना है कि टोटल समय को क्या करना है, टोटल समय के बराबर कर देना है। तो 7 बराबर 14, तो 1 बराबर 2। इसका मतलब है कि चाल जो निकलेगा x प्लस वाई कितना निकलेगा? 4 दूना 8। अगर 1 बराबर 2 तो 4 बराबर 8, और x माइनस वाई बराबर कितना? 3 बराबर 6। तो यहाँ से आप x और y आसानी से निकाल सकते हैं। जो कॉन्सेप्ट मैंने आपको बताया, क्या करना है, दोनों को जोड़ देना है। 8 प्लस 6 बट्टा 2 कितना हो जाएगा? 14 बट्टा 2 कितना? 7 किलोमीटर प्रति घंटा। और y निकालना है तो 8 माइनस 6 बट्टा 2, 2 बट्टा 2 कट के कितना हो गया? 1 किलोमीटर प्रति घंटा। यही स्टंट आपको याद रखना है स्पेशल इस सवाल के लिए, ठीक है। एक बार और रिकॉल कर देता हूँ। x प्लस वाई 4 माना, x माइनस वाई 3 माना, तो समय ऑटोमेटिक कितना हो जाएगा? 3 और 4 का। दोनों समय मिला के 4 3 7, और 7 किसके बराबर कर देना है? टोटल टाइम के बराबर, 14 के बराबर। तो 1 बराबर 2, तो यहाँ से 4 बराबर 8 और 3 बराबर 6, और एक्स वाई की वैल्यू यहाँ पे निकाली गई है, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। चलिए एक और सवाल लेके आते हैं। ये अलग कंसेप्ट है, अलग नया सवाल था, और एक नया सवाल लेके मैं आ रहा हूँ, ठीक है। कोई दिक्कत तो कॉमेंट बॉक्स में जरूर लिख के बताइए, ठीक है। मैं हूँ आपके लिए हमेशा, किसी भी हाल पे, सुबह दोपहर शाम रात, कभी भी कमेंट बॉक्स में आप कमेंट लिखें, और अगले वीडियो में उसका समाधान करके मैं आपको भेज दूंगा। कोई दिक्कत नहीं है। ओके, अगले सवाल की तरफ चलिए। तो आ जाइए अब अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल बिल्कुल नया सवाल है, दिखने में बहुत ज़्यादा लंबा सवाल है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं सवाल में। बस आपको कॉन्सेप्ट जानना है, कॉन्सेप्ट जानते रहोगे सवाल आपका बनता जाएगा। सवाल क्या है, एक बार आप पढ़ लें। चलिए, नदी में एक व्यक्ति किसी निश्चित बिंदु से धारा के विपरीत d किलोमीटर की दूरी तय करके वापस उसी बिंदु पर 5 घंटे 15 मिनट में पहुंचता है। d किलोमीटर जाना धारा के विपरीत और आना फिर धारा के साथ, ऐसा ही होगा। अब कहता है कि टोटल टाइम कितना लगता है? 5 घंटा 15 मिनट।
उसके बाद वह धारा के विपरीत 2D किलोमीटर की दूरी 7 घंटे में तय करता है। यही 2D किलोमीटर की दूरी धारा के साथ तय करने में कितना वक्त लगेगा? बहुत आसान सा सवाल है, आप केवल पूरा ध्यान यहाँ एकाग्रता से देखिए। अब देखिए कहता क्या है कि d किलोमीटर हम गए धारा के विपरीत, तो धारा के विपरीत मतलब क्या, कितना समय लगेगा? समय बराबर दूरी बटा चाल, तो दूरी कितना d और चाल कितना हो जाएगा x माइनस वाई। और d किलोमीटर फिर आने का, तो साथ में आने का d बटा एक्स प्लस वाई। दोनों समय मिला के, मैं इसको मिटा देता हूँ, ठीक है, दोनों समय मिला के कितना है 5 घंटा 15 मिनट। तो 5 घंटा 15 मिनट, 15 मिनट को अगर हम घंटे में चेंज करते हैं तो 1/4 कितना हो जाएगा, 5 1 20 और 21/4, टोटल टाइम 21/4। अब यहाँ पे बहुत ही क्लियर करके बोलता है कि अगर आप 2D किलोमीटर, कितना किलोमीटर जी, 2D किलोमीटर जाते हैं 7 घंटे में धारा के विपरीत। अब यहाँ पे बहुत ज़्यादा माथापच्ची नहीं करना है, बस आपको ऐसे सोचना है कि 2D किलोमीटर अगर आप जाते हैं धारा के विपरीत कितने घंटे में, 7 घंटे में, तो धारा के विपरीत d किलोमीटर जाने में कितना वक्त लगा होगा, 7/2। तो धारा के विपरीत तो ये दूरी है ना, ये दूरी है धारा के विपरीत d किलोमीटर। तो धारा के विपरीत 2D किलोमीटर जाने में लगता है 7 घंटा, तो धारा के विपरीत d किलोमीटर जाने में कितना लगा होगा, 7/2 घंटा। तो धारा के विपरीत जाने में कितना घंटा, 7/2 घंटा। अब प्लस ये कितना है धारा के साथ, कितना किलोमीटर, d किलोमीटर, दोनों मिला कितना हो गया 21/4। आप अब यहाँ से निकाल सकते हैं कि d किलोमीटर धारा के साथ जाने में कितना वक्त लगेगा, d किलोमीटर धारा के साथ जाने में कितना वक्त लगेगा। तो 21/4 में से आपको घटाना है 7/2। तो घटाने शायद आपको आता होगा, नहीं भी आता होगा मैं घटा देता हूँ। 4 LCM हो जाएगा, 21 माइनस कितना हो जाएगा, सही जा रहे हैं, कहीं गड़बड़ नहीं हो रहा ना, नहीं। चलिए 4 हो गया, 4 21 माइनस 14 कितना हो गया, 7/4। मतलब d किलोमीटर अगर आप x प्लस वाई चाल से जा रहे हैं तो कितना घंटा लगेगा आपको, 7/4 घंटा। लेकिन यही कहता है कि 2D किलोमीटर जाना है, मतलब d का दुगुना। तो d का दुगुना अगर आपको जाना है तो समय भी दुगुना लगेगा, तो समय दुगुना कर दीजिए, 7/4 का दुगुना 7/2 मतलब क्या, 3.5 घंटा। 3.5 घंटा मतलब क्या, 3 घंटा 30 मिनट। आपके ऑप्शन में जो है वो आपका आंसर होगा, ठीक है। तो ये दोनों बहुत ही लाजवाब कॉन्सेप्ट था आपके लिए। उम्मीद करता हूँ कि आप दोनों सवाल अच्छी तरह समझ गए होंगे। और जाते जाते मैं कहना चाहूँगा कि अगर आप मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें, ताकि जो वीडियो मैं अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको पहुँच जाए, ठीक है। टाटा बाय बाय।